गुड इवनिंग, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों। द अल्टीमेट टेक नॉलेज के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं कि हाउ टू फिक्स लैपटॉप ऑडियो एंड साउंड प्रॉब्लम। बहुत से ऐसे डेस्कटॉप या लैपटॉप होते हैं जिसमें ऑडियो या साउंड की प्रॉब्लम होती है, तो माइक काम नहीं कर रहा होता है, तो साउंड ठीक से नहीं आ रहा होता है। और अभी ये जो पैंडेमिक चल रहा है, इस पैंडेमिक में बहुत सारे लोग हैं जो वर्क एट होम कर रहे हैं, वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। बच्चों की क्लासेस ऑनलाइन हो रही हैं, तो ज़्यादातर लैपटॉप या डेस्कटॉप में कभी साउंड नहीं आता, कभी माइक्रोफोन काम नहीं कर रहा है, ये सब प्रॉब्लम आती हैं। तो इसके लिए हमें इंजीनियर के पास जाना पड़ता है कभी कभी, और इंजीनियर जो है वो चार्ज करते हैं 500 से 1000 रुपये भी कभी कभी चार्ज कर लेते हैं। तो होता ये है कि कभी कभी ऐसा है कि ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत छोटा प्रॉब्लम है। कोई छोटी सी सेटिंग जो है मिस हो गई है या कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो गया जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है, तो जिसे सॉर्ट आउट करने से हमारा ऑडियो ठीक हो सकता है, हमारा माइक्रोफोन ठीक हो सकता है, या हमारी रिकॉर्डिंग ठीक से हो सकती है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं। इसके लिए हम कंप्यूटर स्क्रीन में आ जाएंगे। कंप्यूटर स्क्रीन में आने के बाद हमें देखना है कि हमारा इस जगह पे जो आप देख रहे हैं ये टास्क बार है। ये टास्क बार मेनू के राइट साइड में ये स्पीकर का साइन है, ये आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन में। स्पीकर के साइन पे ये जो स्पीकर है ये अगर क्रॉस हो, इस तरीके से देखिए, इसमें क्रॉस का साइन हो तो इसके वजह से भी ऑडियो नहीं आती। तो ये अगर क्रॉस का साइन है तो इस क्रॉस के साइन को हटा लेना है। और ये जो वॉल्यूम लेवल है कभी कभी कम होता है तो उसके वजह से भी नहीं आती है, तो इस वॉल्यूम के साउंड को भी मैक्सिमाइज में जितना आप चाहते हैं ऑडियो रखना उतना आप रख सकते हैं। ये रहा स्पीकर, मतलब साउंड नहीं आना। कभी कभी होता है माइक्रोफोन काम नहीं कर रहा है, तो माइक्रोफोन काम नहीं करने के लिए क्या करना है, या स्पीकर ठीक से काम नहीं कर रहा है उसको भी देखना है। तो इसको हम राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करके फिर से मैं एक बार दिखा देता हूँ। ये साउंड का जो आइकॉन है इसमें राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ प्लेबैक डिवाइस करके ऑप्शन है, इसमें हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद हमारा देखिए अब स्क्रीन में एक ऑप्शन आ रहा है, एक विंडो ओपन हो गया जिसमें दिखा रहा है, जिसमें प्लेबैक, रिकॉर्डिंग, साउंड, कम्युनिकेशंस। तो पहला जो है स्पीकर है, दूसरा हेडफोन है। अगर आप लैपटॉप में या डेस्कटॉप में स्पीकर लगा हुआ तो आप स्पीकर सेलेक्ट करेंगे, और आपका अगर हेडफोन लगा हुआ तो आप हेडफोन सेलेक्ट करेंगे। तो पहले मैं स्पीकर में दिखाता हूँ। स्पीकर में क्लिक करके हमें कुछ करना नहीं है, करके हमें प्रॉपर्टीज़ में क्लिक करना है। प्रॉपर्टीज़ में क्लिक करने के बाद यहाँ देखिएगा एक लेवल, जनरल के बाद एक लेवल का ऑप्शन है, यहाँ लेवल हमें क्लिक करना है। यहाँ देखिए कभी कभी होता है कि यहाँ से भी स्पीकर का जो वॉल्यूम है वो मिनिमम में होता है, उसको आपको मैक्सिमम में करना है। या फिर कभी कभी क्या होता है, यहाँ से ये क्रॉस का साइन होता है, ठीक है, ये स्पीकर ऑफ है, एरर है, तो इसको हमें हटा देना है। इसको हटाने के बाद हमें ओके में क्लिक कर देना है, ठीक है। या ये हमें देखना है कि ये जो हमारा बीट्स है, अगर साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही है तो ये जो एडवांस में जाके हमें ये जो हमारी जो साउंड क्वालिटी है इसको हमें टेस्ट करना है। तो टेस्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये टेस्ट में क्लिक करना है। देखिए इस तरीके से साउंड आएंगे, आपके दोनों स्पीकर बजेंगे। या फिर आपको अगर साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं है तो 16 बिट CD क्वालिटी की जगह आप 16 बिट 14,000 हर्ट्ज में DVD क्वालिटी में रख सकते हैं, या स्टूडियो में रख सकते हैं, ठीक है, स्टूडियो क्वालिटी कर सकते हैं। तो मैं अभी CD क्वालिटी रखता हूँ, मेरा वो CD क्वालिटी में आवाज़ अभी सही। उसके बाद हमें ओके में क्लिक कर देना है। इसके बावजूद भी अगर स्पीकर में या हेडफोन में आपके साउंड नहीं आ रहा है तो इसमें हमें क्लिक करना है। क्लिक करके कॉन्फ़िगर में क्लिक करना है। कॉन्फ़िगर में क्लिक करने के बाद हमें देखना है यहाँ पर चूज़ योर कॉन्फ़िगरेशन। तो चूज़ योर कॉन्फ़िगरेशन में देखना है, यहाँ से यहाँ पर टेस्ट करके पहले देखना है कि आवाज़ आ रही है कि नहीं। ये मेरे साइड में आवाज़ आ रही है क्योंकि मेरा स्पीकर ठीक है। अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो हमें ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन है, तो यहाँ हमें नेक्स्ट में क्लिक करना है। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद यहाँ आपसे पूछेगा आप कौन सा स्पीकर यूज़ कर रहे हैं, फ्रंट, लेफ्ट, राइट या सराउंडिंग स्पीकर यूज़ कर रहे हैं। तो हमारे केस में फ्रंट है, इसलिए हम फ्रंट ही रहने देंगे, और ऑटोमेटिक ये राइट क्लिक भी है इसमें, तो इसमें हमें नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद इसे फिनिश करने दो। ये स्पीकर क्या हो, कॉन्फ़िगर हो जाएगा। और उसको फिर से हमें चेक करने के लिए क्या करना होगा, हमें चेक करने के लिए कॉन्फ़िगर में जाना होगा। कॉन्फ़िगर में जाके हमें टेस्ट में क्लिक करना होगा, और इस तरीके से साउंड, अगर साउंड आता है तो आपका स्पीकर ठीक है, ओके। इसके बाद आता है आपका माइक काम नहीं कर रहा, मतलब आप जो बोल रहे हैं, आप जूम में क्लास कर रहे हैं या आप जूम मीटिंग कर रहे हैं, आप कॉन्फ्रेंस में हैं, आपका माइक, आपका ऑडियो दूसरों तक नहीं पहुंच रहा है, वो चेक करने का तरीका ये है कि आपको इसमें रिकॉर्डिंग कर, देखिए प्लेबैक के बाद रिकॉर्डिंग का एक ऑप्शन है, रिकॉर्डिंग में हमें क्लिक करना है। यहाँ देखिए माइक्रोफोन फ़ोन आ रहा है, माइक्रोफोन में क्लिक करना है और यहाँ प्रॉपर्टीज़ में आ जाना है।
प्रॉपर्टीज़ में आने के बाद हमें देखना है कि यहाँ लिसनिंग का ऑप्शन है। यहाँ पर देखना है कि मेरा जो हेडफोन है वो कौन सा सेलेक्ट है। यहाँ पर हेडफोन डिवाइस में कहीं डिफ़ॉल्ट प्लेबैक तो नहीं इंस्टॉल है। अगर हम माइक यूज़ कर रहे हैं हेडफोन का तो हम हेडफोन देना है, और स्पीकर डिफाइन ऑडियो यूज़ कर रहे हैं तो स्पीकर, क्योंकि स्पीकर नहीं होता है माइक में तो स्पीकर नहीं देना है। तो हमें देना है हेडफोन। जो भी आप ऑडियो यहाँ पर सेलेक्ट कर रहे हैं, माइक यूज़ कर रहे हैं तो अगर आप दूसरा एक्सटर्नल माइक यूज़ करें तो वहाँ एक ऑप्शन आएगा, हमें उसे चूज़ करना है। उसके बाद हमें लेवल में जाना है। लेवल में जाके हमें देखना है कि इसका लेवल तो कहीं कम नहीं है, अगर इसका भी लेवल कम है तो इसको मैक्सिमाइज में कर देना है और यहाँ ऑन कर देना है। करने के बाद हमें यहाँ पर देखना है कि इसकी जो फॉर्मेट है वो कौन सी वाली 2 चैनल 16:44,100 की क्वालिटी है कि हमें उससे ज़्यादा करनी। तो हमें ये आप DVD भी कर सकते हैं और स्टूडियो भी कर सकते हैं, 44,100 की स्टूडियो भी क्वालिटी कर सकते हैं। उसके बाद आपकी देखिए क्वालिटी अच्छी हो जाएगी, ये ऑडियो क्वालिटी आप अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ से आपको निकालना। इसके बाद आपको देखना है कि और भी आपको देखना है कि माइक्रोफोन काम नहीं कर रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर लिखना है दी वॉइस रिकॉर्डर। देखिए यहाँ पर वॉइस रिकॉर्डर ऑप्शन आ गया। वॉइस रिकॉर्डर में क्लिक करना है। वॉइस रिकॉर्डर में क्लिक करके आपको यहाँ से आपको जो ऑडियो है उसको रिकॉर्ड करके देखना है कि आपकी ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं। अगर यहाँ पर क्लिक करके अगर आपकी ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है, हेलो हेलो माइक टेस्टिंग 1 2 3 4, अगर रिकॉर्डिंग और हो रही है तो हमें क्या करना है, देखिए मैं आपको फिर से प्ले करके दिखाता हूँ। करके अगर आपकी ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है, हेलो हेलो माइक टेस्टिंग, हमारा ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है। अगर रिकॉर्डिंग और हो, हाँ, तो इसका मतलब हमारा माइक्रोफोन ठीक है, वो काम कर रहा है। हो सकता है हमारे सॉफ्टवेयर में कुछ प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। और अगर आपको ऑडियो रिकॉर्ड करने के बाद वॉइस रिकॉर्ड करने के भी वो रिकॉर्डिंग नहीं हो रहा है, तब आपको क्या करना चाहिए। तब आपको करना ये है कि आप अगर विंडोज़ 10 यूज़ कर रहे हैं तो दिस PC करके देखिए डेस्कटॉप में एक ऑप्शन है, वहाँ पर आप जाइएगा, राइट क्लिक कीजिएगा, प्रॉपर्टीज़ में आइएगा। प्रॉपर्टीज़ में आने के बाद आप लेफ्ट हैंड साइड में देखिएगा एक डिवाइस मैनेजर करके एक ऑप्शन है, उसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखिएगा कि एक विंडो ओपन हो जाएगा डिवाइस मैनेजर। उसमें आपको देखना है कि ये साउंड एंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर जो यहाँ पर है, यहाँ पर जो ड्राइवर है वो इंस्टॉल है कि नहीं, या ऐसा कुछ जैसे कि ये पीछे डिक्रिप्शन कंट्रोलर में एक देखिए येलो कलर का एरर आ रहा है। हाँ, ऐसा कुछ एरर साइन तो नहीं आ रहा है। अगर साइन आ रहा होगा तो हमें सबसे पहले इसको अनइंस्टॉल करना है, उसके बाद फिर से इसको इंस्टॉल कर देना है। स्कैन करेंगे तो वो इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल करने से क्या होगा, आपका जो भी हार्डवेयर से रिलेटेड, ऑडियो हार्डवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम वो ठीक हो जाएगी। ये दोनों ही करना है आपको, डिफाइन ऑडियो डिवाइस एंड डिस्प्ले ऑडियो डिवाइस दोनों ही करना है। अगर फिर भी नहीं होता है तो आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है। क्लिक करके अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर में क्लिक करना है। अपडेट सॉफ्टवेयर ड्राइवर में जाके या तो आपको ऑटोमेटिक अपडेट करके ट्राई करना चाहिए, इससे अगर हो जाता है ठीक है, नहीं तो फिर ब्राउज माई कंप्यूटर फॉर ड्राइवर सॉफ्टवेयर करके आपने जहाँ भी ड्राइवर इंस्टॉल करके रखा है वहाँ से आपको ले लेना है। जो भी आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप का ड्राइवर है वहाँ से लेके उसको अपडेट करने की कोशिश करनी है। ऐसा करने से आपकी जो ऑडियो की या माइक की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, आपका ऑडियो और स्पीकर सही से काम करने लगेगा। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। आशा है इससे आपकी जो भी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स है वो क्योर हो जाएगी। जिन्हें हार्डवेयर या टेक्निकल उतना नॉलेज नहीं है वो ये छोटी सी सेटिंग चेंज करके या साउंड की कॉन्फ़िगरेशन कॉन्फ़िगर करके अपने ऑडियो या स्पीकर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकेंगे। आशा है ये आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको इस वीडियो से रिलेटेड और भी कोई इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पे आए, टेक्निकल इन्फॉर्मेशन वो आपको मिल सके। तो इसके लिए सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए अलविदा।